तो हेलो दोस्तों, आप सब कैसे हैं। आज हम वीडियो बनाने जा रहे हैं कि आप काइन मास्टर से थप्पड़ की या फनी लाफ साउंड के इफ़ेक्ट के साउंड कैसे जोड़ें। मैं आपको एक चीज़ बताना चाह रहा हूँ कि आप बहुत सारे यूट्यूबर सर्च करते हैं कि हम लाइक्स कैसे बढ़ाएं, सब्सक्राइब कैसे बढ़ाएं। मैं बताता हूँ, ऐसे मत कीजिएगा। वो फेक वीडियो बनाते हैं। आप ऐसे करोगे तो आपकी यूट्यूब ID सस्पेंड कर दी जाएगी। अब ये यूट्यूब की तरफ से रूल आया है। तो अब आप देख सकते हैं कि हम दूसरे वो अपनी वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक, और आप हमारे चैनल पे सबसे पहले आएँ तो सब्सक्राइब, पहली बार आएँ तो सब्सक्राइब जरूर कीजिए दोस्तों। तो अभी आप देख पा रहे हैं, जी हाँ दोस्तों, अभी आप देख पा रहे हैं कि मैं अब काइन मास्टर की लिंक में अपनी वीडियो डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। यह है जी हाँ दोस्तों काइन मास्टर। इसके ऊपर आपको क्लिक करना है, ऐसे क्लिक कर देना है। जी हाँ दोस्तों, क्लिक करने के बाद ये ऐसे ओपन हो जाएगा। आप अपना नेट ऑफ भी रख सकते हैं, मतलब नेटवर्क ऑफ। रिमाइंड मी लेटर पे क्लिक करना है, फिर कैंसिल पे। फिर आपको दिख रहा होगा कि आपको ये प्लस वाला आइकन दिख रहा होगा, ये प्लस वाला। इस प्लस वाले आइकन के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। जी हाँ दोस्तों, आपको इस प्लस वाले आइकन पे क्लिक करना। तो आप देख पा रहे हैं मैंने प्लस वाले आइकन पे क्लिक कर दिया है। आपकी जैसी वीडियो जैसे पे क्लिक कर लेना है। 9.16 किसी की है तो मैं 9.16 ले लूँगा अभी लेके। मेरे भी थप्पड़ वाला साउंड के लिए कोई वीडियो नहीं है, इसलिए मैं इसे आपको कोई जोड़ के दिखा दूँगा। तो जैसे ये वीडियो है, अब ये आपको इधर राइट वाला बटन दिख रहा होगा। जी हाँ दोस्तों, ये राइट वाला बटन, इसके ऊपर आपको क्लिक कर लेना है। देखिए दोस्तों, जैसे मैं क्लिक कर रहा हूँ ये राइट वाले बटन पे, फिर आपको एक बार ये साउंड सुना देता हूँ इसके अंदर क्या क्या है। बहुत ही खतरनाक चीज है। एक खुद की गलती कदे को न माने। अगर अगनो भूल में दूध ही उबड़ जाए तो ये कह देसी अल्लाह ऊपर ना करो बाप। तो आप जैसे देख पा रहे हैं कि इसके अंदर थप्पड़ वाला साउंड नहीं है। तो अब हम जोड़ने वाले हैं। अब आपको जहाँ पे जोड़ना है वहाँ पे इसको ले जाएं। अभी मैं यहाँ पे जोड़ता हूँ। तो अभी आपको क्या करना है, इधर आपको साइड में ऑडियो दिख रहा होगा, यहाँ पे इस पर आपको क्या करना है, क्लिक कर लेना है। जी हाँ दोस्तों, ऐसे क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद आपको एक उसका साउंड डाउनलोड कर लेना है। जी हाँ दोस्तों, साउंड डाउनलोड करके आप जैसे तो देख पा रहे हैं। अब मैं सर्च यहाँ पे ढूंढ लेता हूँ अपना वो साउंड। देख लीजिए, स्लैप साउंड इफ़ेक्ट, ऐसा आपको यूट्यूब में सर्च कर लेना है। अब जैसे मैं इसको प्लस पे आइकन पे क्लिक करूँगा, ये देख लीजिए। अब मैं राइट पर क्लिक कर लूँगा। राइट पर क्लिक करने के बाद आप देख पा रहे हैं। अब इसको मैं आपको चला के दिखाता हूँ। बहुत ही खतरनाक चीज है। एक खुद की गलती कदे को न माने। अगर अगनो भूल में दूध ही उबड़ जाए तो ये कह देसी अल्लाह ऊपर ना करो बाप। तो आप जैसे सुने थे बीच में थप्पड़ की साउंड भी आया, पीछे पहले वीडियो के साउंड नहीं आया था थप्पड़ का। अब मैं आपको बता देता हूँ कि आप थप्पड़ का साउंड कैसे जोड़ें। थप्पड़ का साउंड मतलब कहाँ से डाउनलोड करें, तो अपने यूट्यूब में जाएं। यूट्यूब में जाने नेट ऑन कर लेना है। जी हाँ दोस्तों, यूट्यूब में जाने के बाद आपको यहाँ सर्च करना है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे सर्च करना है आपको यहाँ सर्च करना है दोस्तों। जैसे आप देख पा रहे हो, मैं सर्च कर रहा हूँ, देख लीजिए। रुक जाइए सर दोस्तों, आपको यहाँ पे सर्च करना है स्लैप साउंड इफ़ेक्ट। जी हाँ दोस्तों, स्लैप साउंड इफ़ेक्ट। फिर स्लैप का लेके यहाँ पे क्लिक करके शेयर पर क्लिक करके लिंक को कॉपी करके आपको करना ये है कि आपको ब्राउज़र पे जाना है। जी हाँ दोस्तों, ब्राउज़र पे जाना है। जैसे तो आपको दिख रहा होगा कि आपको ऐसे चूरम ब्राउज़र पे चला जाना है। फिर यहाँ पे आपको लिखना है, जी हाँ दोस्तों,
ऑनलाइन वीडियो कन्वर्टर लिख के सर्च कर लेना है। जी हाँ दोस्तों, फर्स्ट वाली वेबसाइट ऑन कर लेनी है। फिर यहाँ पे उस लिंक को पेस्ट कर देना है। अभी MP4 में डाउनलोड हो गया इसलिए इसको MP3 कर लेते हैं। कन्वर्ट नाउ पे क्लिक करते हैं तो देख लीजिए कन्वर्ट हो रहा है। इसको कन्वर्ट होने दीजिए। अभी हमारे पास नेट भी नहीं है, नेटवर्क भी नहीं ज़्यादा, इसलिए ये बहुत हो गया है। अब आपको हम अपने उसके अंदर जाके दिखाएंगे, गूगल प्ले म्यूजिक के अंदर। ये आप देख सकते हैं कि ये आपको गूगल प्ले म्यूजिक दिख रहा है। आपको क्या करना है, इसके ऊपर सिंपल से क्लिक कर लेना है। देख लीजिए दोस्तों, जैसे मैंने क्लिक कर लिया है, इसके ऊपर क्लिक करके इसको ओपन होने दीजिए। जी हाँ दोस्तों, ओपन होने के बाद आपको दिख रहा होगा ऐसा ये डिब्बा दिख रहा होगा, या आपके मोबाइल में कुछ और हो तो। जी हाँ दोस्तों, क्या करना है, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। देख लीजिए मैंने इसके ऊपर क्लिक किया। अभी अपन ने वो साउंड इफेक्ट किया था वो ये रहा। दोस्तों हम आ चुके हैं अपनी मोबाइल। तो अभी आपने देखा कि ये डाउनलोड भी हो चुका है, और हमने आपको इस वीडियो में बता दिया कि आप इसे MP3 में डाउनलोड कैसे करें, और ये भी बता दिया कि काइन मास्टर से स्लेप या फनी लैब का साउंड कैसे जोड़ें। तो आपको अगर ये वीडियो पसंद आए तो दोस्तों वीडियो को सब्सक्राइब ज़रूर करें। जी हाँ दोस्तों, सब्सक्राइब ज़रूर करें, हमको सब्सक्राइब की ज़रूरत है। थैंक यू फॉर वॉचिंग। टाटा एंड बाय बाय।